आज हम जानने वाले हैं सर्दी खांसी के लिए घरेलू नुस्खे। ये हमने ले लिया है लहसुन का रूट जो एंटीबायोटिक का काम करता है। कुछ इस तरह से हमें निकाल लेना है और कुछ इस तरह से उसे छोटे छोटे पीस में कट कर लेना है। अब हम इसमें डालेंगे अदरक का रस जो गला साफ करने के साथ साथ गले को आराम भी देता है। इन दोनों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। गले को आराम देने के लिए अब हम इसमें मिला देंगे शहद और 1 चम्मच हल्दी मिक्स करके दोनों को अच्छे से मिला कर लेंगे। हल्दी में एंटीबायोटिक प्रॉपर्टीज़ होती है इसलिए हल्दी बहुत ज़रूरी है। सारी चीज़ें मिलाकर हल्का गर्म कर लें। हमारे गांव का देसी नुस्खा तैयार है। ये नुस्खा आपको पसंद आया हो तो फुल वीडियो यूट्यूब पर अपलोड है।